हम बैठेंगे यहाँ पे। ये देखें, एक तो टेबल भी बड़ा है और जगह भी अच्छी है। और अभी जैसे हमारा खाना आता है तो फिर आपको दिखाते भी हैं कि इन्होंने कैसा वो किया। तो जी फ्रेंड्स, हमारा ऑर्डर गया है मैंने ये रैप ऑर्डर किया था, साथ में ये फ्राइज़ थी साथ। और देखें वही इतना टिपिकल मोरक्कन स्टाइल है उनका। हम उधर गए थे तो उन्होंने हमें कुछ भी नहीं दिया था, हमने नीचे शॉपर रख के खाना खाया था जब लास्ट हम उसमें गए थे किक बर्गर में। लेकिन उन्होंने देखा, हसन ने अपना लिए बर्गर ऑर्डर किया था और साथ में तो हमें तो मज़ा आया, अच्छा लगा। प्रेजेंटेशन भी इनकी अच्छी है और टेस्ट भी अच्छा है। और जो लोग भी हमारी वीडियो देखते हैं और उसको वो करते हैं मज़े का, वो देखें जैसा आपको बता रहा है कि जो फ्रित है, जो फ्राइज़ हैं ये वाले बहुत अच्छे हैं, टेस्टी हैं। तो मतलब हसनी ने पास कर दिया तो पास हो गया। तो आप लोग भी, प्राइस भी रीज़नेबल है, माहौल भी अच्छा है और हलाल भी है। तो आप आएँ और सब यहाँ पे खाएँ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, हमें दुआओं में याद रखिएगा और प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, बेल के साथ करना मत भूलिए। अल्लाह हाफिज़।